टुनटुनी चिड़िया अपनी छोटी बहन के साथ रहती थी। एक दिन उसके माता पिता खेतों में काम कर रहे थे। बारिश का मौसम था। अचानक से बिजली गिरती है और दोनों वहीं मर जाते हैं। मम्मा, पापा, ये आपको क्या हो गया? हम दोनों आपके बगैर कैसे रहेंगे? कौन हमें भोजन देगा? कौन हमारी देखभाल करेगा? हम दोनों अनाथ हो गए पापा। दिन रात टुनटुनी और उसकी छोटी बहन चिंकी अपने माँ बाप को याद करके रोते रहते थे।